राधे राधे ब्यूटीफुल पीपल, आई होप यू आर डूइंग रियली वेल। सो टुडेज वीडियो इज ऑल अबाउट द रिलेशन ऑफ साइंस एंड रिलीजन अकॉर्डिंग टू श्रीमद् भगवद गीता एंड द सिग्निफिकेंस ऑफ 108 इन आवर हिंदू माइथोलॉजी। एंड इन आवर प्रीवियस वीडियो वी हैव कंप्लीटेड with the evolution of multi-universe and creation by Brahma, in which we have discussed our last topic, that is Vedas, which was the end of Deva-sarga. Then after that, Manushya-sarga started, in which we have gone through various stages of ह्यूमन एवोल्यूशन, जिसमें सबसे पहले था मनु एंड शतरूपा, द फर्स्ट एडम एंड ईव अकॉर्डिंग टू अवर हिंदू माइथोलॉजी, गॉडेस ऑफ डिलीवरीज देवी प्रसूति, जो कि मनु की ही बेटी थी, कारदामा, अनुग्रह सर्गा, कुमार सर्गा, एंड द थर्ड फॉर्म ऑफ लॉर्ड विष्णु, दैट इज क्षीरोदक्षाय विष्णु, द थर्ड फॉर्म ऑफ विष्णु, द लोटस फीट ऑफ विष्णु दैट रिजाइड्स इन वैकुंठ धाम। सो आई होप यू हैव वॉच्ड द वीडियो। अगर आपने ये वीडियो नहीं देखी है तो मैं आई बटन में उसका लिंक डाल दूंगी, वहां पर क्लिक करके आप मेरी पिछली वीडियो देख सकते हैं। तो होपफुली आपको मेरी सारी वीडियोस पसंद आ रही होंगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है, ये वाली वीडियो भी अगर आपको अच्छी लगी है, तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अगर आपने मेरी वीडियो में से कुछ भी सीखा है तो मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी है। प्लीज आप मुझे से फीडबैक शेयर किया कीजिए, ताकि मैं आगे जाकर भी और अच्छी वीडियोस आपके लिए बना सकूं। ये एक मोटिवेशन है मेरे लिए, अगर आप मुझे कुछ अच्छा फीडबैक देते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। Now, starting with the introduction, there has always been conflict regarding the relation between science and religion. Science and religion are two different ways of understanding reality, and they address different aspects of human understanding. Science uses logic and facts, while religion uses beliefs and power. Religion can provide a conceptual framework for science and can help to solve metaphysical problems that science encounters. And science can falsify or verify claims made by religion. The field of science and religion studies the relationship between religious beliefs and theological concepts and the sciences. So let's study this in detail. Now, starting with the introduction, there has always been conflict regarding the relation between science and religion. Science and religion are two different ways of understanding reality, and they address different aspects of human understanding. Science uses logic and facts, while religion uses beliefs and power.
religion can provide a conceptual framework for science and can help to solve metaphysical problems that science encounters. And science can falsify or verify claims made by religion. The field of science and religion studies the relationship between religious beliefs and theological concepts and the sciences. So let's study this in detail. Does religious facts influence many scientific facts? Religion. Religion is a collection of beliefs, customs, and traditions. It is also referred to as worship towards a controlling power. Religion cannot always be centered on God. It can be the devotion to any kind of force. Religion contributes significantly to the action of a society and a person. It also influences one's physical as well as mental health. अब religion क्या है? It's a collection of beliefs. मतलब आप कुछ भी अपने मन में सोच लेते हो कि नहीं वही सच है और ऐसे ही करना है. Custom हमारे रीति रिवाज और जो पुराने traditions मतलब हमारे जो भी जिस तरह से जिस काम को करना है उस तरह से जो चले जा रहे हैं इनको हम religion कहते हैं. रिलीजन का मीन्स एक कोई कंट्रोलिंग पावर होती है. इस एक हम बिलीव सिस्टम मान लेते हैं कि हाँ गॉड एग्जिस्ट करता है. ठीक है, तो हमको हम उनकी वर्शिप करते हैं. ये हर टाइम ये गॉड नहीं होता है, कोई भी किसी भी फोर्स को हम पूछ सकते हैं. रिलीजन कॉन्ट्रीब्यूट सिग्निफिकेंट टू एनी एक्शन ऑफ सोसाइटी एंड अ पर्सन. मतलब कि एक रिलीजियस एक्टिविटी के थ्रू कितने ही पर्संस उसे इफेक्ट होते हैं और रिलीजन के लिए बहुत सारे लोग उसमें कंट्रीब्यूशन कर सकते हैं. और रिलीजन के कारण ही फिजिकल और मेंटल हेल्थ पे लोगों की इफेक्ट होता है. द रियल पर्पस ऑफ रिलीजन इज टू कंट्रोल योर बिहेवियर by promoting the ideas that you should follow the God's rules to get reward in this life as well as everlasting life after death. जो purpose है religion का है कि वो आपकी behavior को control करना, ideas को control करना और भगवान के rules के according चलना ताकि हमें इस वाली लाइफ के लिए और हमारे आने वाली नेक्स्ट बर्थ्स की लाइफ के लिए हमें रिवॉर्ड मिले हमेशा हमेशा के लिए जब तक इटर्निटी तक हमारा जन्म होता है. Science. Now, what is science? Science is defined as the pursuit and application of knowledge
and understanding the world through experiments, observations, and proper evidence. The meaning of science in the olden period was natural philosophy or experimental philosophy. Science can be considered a curiosity towards the world and its behavior. Science is always a mystery. Every examination and discovery leads to more questions in science. जो साइंस है वो कैसे डिफाइन की जा सकती है? एज द परस्यूट एंड एप्लीकेशन ऑफ नॉलेज. परस्यूट मीन्स एन एक्टिविटी दैट यू कैन स्पेंड टाइम डूइंग यूजुअली व्हेन यू आर नॉट वर्किंग. तो एप्लीकेशन ऑफ नॉलेज, नॉलेज मतलब कि कोई भी आपके पास नॉलेज है उसको अप्लाई करना, उसको समझना, वर्ड को समझना एक्सपेरिमेंट के थ्रू, ऑब्जर्वेशंस उनको देखकर अच्छी तरह पढ़कर या उनको बार बार उसके ऊपर नजर रखकर और पूरे एविडेंस यानी प्रूफ के साथ. द मीनिंग ऑफ साइंस इन द ओल्डर पीरियड वाज नेचुरल फिलॉसफी, के एक नेचुरल जो लोगों की धारणाएं हैं उनके ऊपर या फिर एक्सपेरिमेंट के थ्रू उनकी फिलॉसफी को समझना. साइंस कैन बी कंसिडर क्यूरियोसिटी टूवर्ड्स द वर्ल्ड, कि मतलब कि किसी चीज के लिए ईगर होना. क्यूरियोसिटी का मतलब ईगर विश या किसी चीज के बारे में हमें सीखना और उसके बिहेवियर और वो कैसे काम करती है वो चीज उसके बारे में सीखना. तो साइंस हमेशा एक रहस्य रहा है. जब भी हम कोई एक्सपेरिमेंट करते हैं या डिस्कवरी करते हैं वो आगे वहाँ खत्म नहीं होती है बल्कि उससे और क्वेश्चंस उठते हैं. The connection between science and religion can be studied by analyzing the natural world, history, philosophy, and theology. जो connect science और religion का जो connection है वो हम कैसे study कर सकते हैं? Analyzing the natural world. Analyzing मतलब to study something in a systematic and careful way. Systematically एक के बाद एक चीज को study करना. Natural world जो जैसा है वैसा ही, natural जो जैसा है उसी पूरी दुनिया जैसी है वैसी ही उसी form में उसको study करना. History मतलब हमारे पीछे का जो past है उसको देखकर. Philosophy the use of reason in understanding such thing as the nature of the real world and existence. Real world जो actual में world है उसको समझना और उसकी existence को समझना. The use of limits of knowledge and the principle of moral judgment. ये सब philosophy का है. मतलब हम अपनी नॉलेज के बेसिस पर जितनी हमारी नॉलेज है एक लिमिट का कहना, ठीक है, उसका यूज करके और मॉरल अपने मॉरल जजमेंट नहीं अपने दिमाग से चीजों को ना खोल के तो उस चीज की हम स्टडी करते हैं. और थियोलॉजी होता है स्टडी ऑफ रिलीजन एंड रिलीजियस बिलीफ. थियोलॉजी का मतलब होता है religion or religious belief की study. तो सबसे पहली similarity है science is searching for an answer. ठीक है, हम experiments करते हैं और उनका answer देखते हैं, हम experiments का क्या निकलता है.
सिमिलरली रिलीजन में भी हम आंसर ही ढूंढते हैं कि जैसे यहाँ लिखा है कर्मा क्या है, क्या कर्मा एग्जिस्ट करता है या कोई और चीज रिलीजन में, क्या भगवान एग्जिस्ट करते हैं, इस तरह से। जो साइंस है वो भी रूल्स और प्रैक्टिसेस को फॉलो करता है और रिलीजन भी सिमिलरली रूल्स और प्रैक्टिसेस को फॉलो करता है। हैव टू अटेंड लेक्चर, साइंस में हमें क्लासरूम में लेक्चर्स अटेंड करने होते हैं और यहाँ रिलीजन में हमें प्रवचन अटेंड करते हैं, या हम किसी भागवत की कथा हो गई जैसे रामायण की कथा, ठीक है, इस तरह से शिव पुराण की कथा, इस तरह से कथाएं सुनते हैं। हैव टू रीड बुक्स, साइंस में हमें बुक्स रीड करनी होती हैं और इसमें रिलीजन में हमें ग्रंथ पढ़ने होते हैं। बोथ हैव यूनिफॉर्म्स, जो साइंस के स्टूडेंट्स होते हैं उनके पास डॉक्टर वाला कोट होता है या रॉब्स यूज करते हैं, और जो रिलीजन में वो भगवे कपड़े इस तरह से साधु संत पहनते हैं। ब्लो स्टफ अबव, अब साइंस में अगर हम एटम बॉम्ब वगैरह यूज करते हैं, अपनी जो नॉलेज का अगर गलत यूज करते हैं तो वो बहुत खतरनाक हो सकता है, और इसी तरह से रिलीजन में कई बार हम ऐसी चीजें यूज कर लेते हैं तंत्र मंत्र यंत्र इस तरह से, तो वो बहुत ज्यादा खतरनाक साबित होता है, आपकी मेंटल जो मेंटल हेल्थ है उसको भी डिस्टर्ब कर सकता है। Now, dissimilarities between science and religion. Science is concerned with the natural world, while the religion is concerned with both natural and supernatural entities. जो साइंस है वो रियल, जो हमारा एक्चुअल में वर्ल्ड है उसके साथ उसका कंसर्न है, लेकिन रिलीजन में हमारा दोनों नेचुरल और सुपरनेचुरल एंटिटीज जो बियॉन्ड द कॉस्मोलॉजी या इस तरह से कह लो है, उस सुपरनेचुरल एंटिटीज उसको कहते हैं। मतलब हमारा बिलीफ है ना कि हाँ भगवान एग्जिस्ट करता है और वो इस तरह से रहते हैं, तो एक सुपरनेचुरल पावर है जिसको हम वर्शिप करते हैं रिलीजन में। रिलीजन मेक्स पीपल डिपेंड ऑन पावर एंड दिस पावर कैन ईदर बी नेचुरल और सुपरनेचुरल। It is always dependent on beliefs and faiths. According to religion, everything happens due to influence of unknown power, whereas science always depends on the logical facts and proofs. When religion paved the way for different culture and traditions, science paved the way for discoveries. रिलीजन में लोग जो हैं डिपेंडेंट होते हैं पावर पर, ये पावर कैसी भी हो सकती है, नेचुरल हो सकती है या सुपरनेचुरल, जिसके बारे में हमें कुछ पता नहीं है, बस एक बिलीफ है, हाँ कोई एक शक्ति है जो इस दुनिया को कंट्रोल कर रही है। इट इज ऑलवेज डिपेंडेंट ऑन बिलीफ्स एंड फेथ, यही हमारा बिलीफ है ना, हमारे
मान्यता है और फेट की विश्वास है कि हाँ कोई एक शक्ति है जिससे सारी दुनिया कंट्रोल हो रही है. अकॉर्डिंग टू रिलीजन एवरीथिंग हैपेंस ड्यू टू इन्फ्लुएंस ऑफ अननोन पावर. रिलीजन में एक अननोन, हमें उस शक्ति का पता नहीं है बट सभी चीज उसके इन्फ्लुएंस में हो रही है. जबकि साइंस हमेशा लॉजिकल फैक्ट्स और प्रूफ्स, मतलब कोई चीज को हम जब पक्का कर देते हैं हाँ ये चीज है और किसी चीज का लॉजिक होता है, साइंस उसमें बिलीव करती है. व्हेन रिलीजन पेव्ड द वे फॉर डिफरेंट कल्चर्स. रिलीजन में हमारे डिफरेंट कल्चर्स हैं, जैसे कि हम दिवाली दशहरा इस तरह से हम या किसी का प्रकाश पर्व किसी गुरु का मनाते हैं, उसी तरह से साइंस जो है वो डिस्कवरीज का रास्ता बनाती है, लाइक खोज का. साइंस में हम खोज करते हैं, जो पहले से चीजें हैं उनको खोज करते हैं. तो जो भी हमारी दुनिया में चीजें ऑलरेडी एग्जिस्ट कर रही हैं, साइंस ने उनको ही खोजा है. Science is focused on developing experiments and observations to solve an answer. Religion addresses the questions that cannot be answered with accurate data. अब साइंस में जो भी एक्सपेरिमेंट्स होते हैं, जो भी ऑब्जर्वेशन होती हैं, वो किसी आंसर तक पहुंचने, कंक्लूजन तक पहुंचने के लिए होती हैं. लेकिन रिलीजन में हम किसी भी क्वेश्चन का जो आंसर है वो एक्यूरेट फॉर्म में नहीं दे पाते हैं. साइंस एंड रिलीजन कैन बी कॉल्ड द टू रूलिंग फैक्टर्स ऑफ द वर्ल्ड. The phrase science and religion was first structured together in the 19th century. Both these terms originated as different perceptions of reality. Science and religion, दो ruling factors है, दोनों साथ साथ चलते हैं, कोई भी अलग अलग नहीं चलता है. The phrase science and religion was first structured together in 19th century. दोनों को इकट्ठा एज अ टर्म 19th सेंचुरी में स्टार्ट हुआ था और बोथ दीज टर्म्स ओरिजिनेटेड एज डिफरेंट परसेप्शन ऑफ रियलिटी. दोनों की डिफरेंट ही रियलिटी है. परसेप्शन मींस अ बिलीफ ऑफ ओपिनियन ऑफन हेल्ड बाय मेनी पीपल एंड बेस्ड ऑन हाउ थिंग्स सीम. मतलब दोनों को देखने का अलग अलग नजरिया है. साइंस एक्सप्लेन्स फैक्ट्स विद प्रॉपर एविडेंस एंड प्रूफ. इट ऑलवेज प्रेजेंट्स लॉजिकल एक्सप्लेनेशंस टू आंसर द क्वेश्चन. जो साइंस है वो क्या कहते हैं, प्रॉपर एविडेंस के साथ और प्रूफ के साथ फैक्ट्स को एक्सप्लेन करती है. इट ऑलवेज प्रेजेंट्स लॉजिकल एक्सप्लेनेशंस के प्रॉपर कोई वजह देकर उसकी एक्सप्लेनेशन को एक्सप्लेन किया जाता है और उनके क्वेश्चंस के प्रॉपर आंसर्स दिए जाते हैं. Science and religion are interconnected very closely in different aspects. Science always depends on facts and logic to show up their statements, whereas religion depends on people's beliefs and power. Science बहुत closely related है, science और religion. Science हमेशा facts और लॉजिक के ऊपर डिपेंड करती है अपनी स्टेटमेंट्स को प्रूव करने के लिए,
जबकि रिलीजन लोगों के बिलीफ सिस्टम पर और एक पावर को बिलीव करके इस चीज के ऊपर डिपेंड करती है। साइंस इज एन ऑब्जेक्टिव थॉट, वेयर एज रिलीजन इज अ सब्जेक्टिव थॉट। ऑब्जेक्टिव समथिंग दैट यू प्लान टू डू और अचीव। साइंस से हम अचीव करते कि हाँ नहीं, हमें ये चीज प्रूव करके रहनी है, ये चीज डिस्कवर करके रहनी है या इन्वेंट करनी है। लेकिन जो रिलीजन है वो एक सब्जेक्टिव थॉट है जो कि बेस्ड होता है पर्सनल बिलीफ पे या फीलिंग्स पे, बल्कि ये फैक्ट्स पे बेस नहीं होता है। सो अकॉर्डिंग टू भगवद गीता, द पार्ट ऑफ नॉलेज विच कैन बी डिस्कवर्ड इज कॉल्ड साइंस। द पार्ट ऑफ नॉलेज विच इज अनडिस्कवर्ड इज रिलीजन, बिकॉज इट इज नॉट प्रूफ बट दैट इज ऑल्सो साइंस। हेंस साइंस एंड रिलीजन आर सेम, दे आर नॉट डिफरेंट। द वर्ल्ड, द होल यूनिवर्स इज कनेक्टेड। रिलीजन इज बियॉन्ड लॉजिक। अब जो जो पार्ट नॉलेज का जो पार्ट हमारा डिस्कवर्ड है वो साइंस बन जाता है, लेकिन जो डिस्कवर नहीं हुआ है लेकिन वो दुनिया में है, तो वो एक रिलीजियस बिलीफ के अंडर आ जाता है। वो ये जो साइंस है वो भी अध्यात्म का ही पार्ट है। अब जिस तरह से अगर हमारे पास क्या कहते हैं, पहले मोबाइल या इंटरनेट नहीं होता था तो क्या दुनिया कनेक्टेड नहीं थी? क्या वो चीजें नहीं थी? क्या कम्युनिकेशन पॉसिबल नहीं हो पाता था? सिमिलरली जैसे काइनेटिक एनर्जी यहाँ पहले से थी, तभी तो मोबाइल और ये ऑटोमोबाइल्स वगैरह चलते हैं, रिक्शा, कार, ट्रक, स्कूटर, ठीक है। अब पीरियोडिक टेबल कैसे बना? हमारे पास पहले से ही, हमने पहले बिग बैंग में पढ़ा है कि जो डार्क एज है उसमें सिर्फ शक्ति एनर्जीज ट्रेवल करती थी, एटम्स, न्यूट्रॉन्स, प्रोटॉन्स ये सब ट्रेवल करते थे, उसी से ये पीरियोडिक टेबल बना है। तो पहले जो ये था वो बिलीफ था, जो ये चीजें जब डिस्कवर होगी तो वो साइंस में इंक्लूड होगी। तो साइंस जो है अध्यात्म का ही पार्ट है। सो अकॉर्डिंग टू एल्बर्ट आइंस्टाइन, ऑल रिलीजन आर साइंस, दे आर ब्रांचेस ऑफ सेम ट्री, ऑल आर ट्राइंग टू फाइंड आंसर्स। Which number represents cosmic energy and divine connection? सिग्निफिकेंस ऑफ 108, जो हम 108 माला में मनका वगैरह कहते हैं, उसका क्या सिग्निफिकेंस है? द नंबर 108 इज हाईली सिग्निफिकेंट एंड रेवर्ड इन मैनी फैसेट्स ऑफ हिंदुइज्म्स रिलीजियस एंड स्पिरिचुअल रिचुअल्स। नंबर 108 इज कंसिडर्ड एज द पावरफुल नंबर एंड इज डायरेक्टली कनेक्टेड विद द कॉस्मिक एनर्जी एंड द सुप्रीम पावर। द नंबर कैन बी सीन एंड यूज इन वेरियस थिंग्स सच एज चैंटिंग मंत्रास। 108 टाइम्स हैज अ ग्रेट सिग्निफिकेंस। इसमें कहा कि जो नंबर 108 है वो हाईली सिग्निफिकेंट, बहुत ज्यादा इसकी इम्पोर्टेंस है। एंड रेवर्ड मीन्स ये बहुत एक रिस्पेक्टफुल नंबर है जिसकी हम बहुत ज्यादा एडमायर करते हैं, जैसे किसी का बहुत ज्यादा हम एडमायर करते हैं किसी को। एंड
present means one part of subject, situation, etc. has many parts. एक चीज के बहुत सारे जब मीनिंग्स हो या बहुत सारे पार्ट्स हो उसको facet कहते हैं. तो जो नंबर 108 है वो बहुत पावरफुल नंबर है और डायरेक्टली कनेक्टेड विद कॉस्मिक एनर्जी, जो यूनिवर्स से भी परे है. कॉस्मिक एनर्जी और सुप्रीम पावर, लाइक सबसे ऊंची इसकी बहुत ज्यादा पावर है. द नंबर कैन बी सीन एंड यूज्ड इन वेरियस थिंग्स सच एज चैंटिंग मंत्रास 108 टाइम्स हैज ग्रेट सिग्निफिकेंस. जो हम माला लेके 108 बार उसको जपते हैं या किसी भी चीज का 108 बार पाठ करते हैं जैसे हनुमान चालीसा एटसेट्रा, तो उसका बहुत बड़ा सिग्निफिकेंस है. अकॉर्डिंग टू एस्ट्रोलॉजिकल सिग्निफिकेंस ऑफ दिस नंबर 108, the distance between earth and sun is 108 times sun diameter. जो sun का diameter है, जो distance है between earth and sun, वो 108 times है sun के diameter से. और जो earth और moon का distance है वो 108 times है moon के diameter से. तो ये according to cosmology हमारा ये जो 108 का यहाँ से सिग्निफिकेंस आता है सन और सन मून और अर्थ के रिलेशन से. इन हिंदुइज्म 108 इज कंसिडर्ड अ होली नंबर that represents the universe and all existence. It's associated with many aspects of the divine, including the Upanishads. There are 108 Upanishads, which are ancient Indian sculptures that explore the nature of reality. Deities. There are 108 names of deities. देवताओं के 108 नाम है. Lord Shiva's Tandava. The cosmic dance of Lord Shiva is said to have 108 posters. Lord Vishnu, Ma Shakti and Lord Shiva all are said to have 108 names each. Sun salutations, when you multiply the 9 rounds of 12 position in the sun's salutation, it adds up to 108. 108 gods and goddesses exist now. The holiest number for Hinduism is 108. The Vedic cosmology states diameter of sun is 108 times that of earth. Distance between earth and sun is 108 times the diameter of sun. Distance between the earth and the moon is 108 times the diameter of moon. Number 108 represents our universe. तो 108 है वो यूनिवर्स को रिप्रेजेंट करता है. एक और सिग्निफिकेंस है जो हमारी बॉडी में 114 चक्र होते हैं एक ह्यूमन बॉडी में. देयर आर 114 चक्र इन ह्यूमन बॉडी विच आर अटैच्ड टू 72,000 वेन्स ऑफ अवर
बॉडी एज जो 72,000 वेन्स है वो 114 चक्स के साथ एट द जंक्चर वो अटैच हैं. टू आर आउटसाइड ऑफ अवर बॉडी, टू दो जो है वो हमारी बॉडी के आउटसाइड है. जो 112 हैं जिनमें से चार हमें चारों के ऊपर वर्क नहीं करना होता. तो 112 में से अगर हम चार को निकाल लेते हैं तो रेगो 108. तो वी ओनली हैव टू वर्क ऑन 108 चक्रास. अगर हम 108 चक्रास पे काम करेंगे तो जो बाकी के चार हैं ऑटोमेटिकली उन पे काम होता जाएगा. There are 108 gopis of Vrindavan. Mukhya Shiv Ganas are 108 in number. Zen priests wear 108 bead rosaries. जो Zen priests मतलब जो meditation करते हैं उन priests के बाद जो उन वो पंडित हैं उनके पास भी 108 की वो जो माला होती है जो जिसमें हम राम नाम जप करते हैं. Chinese and South Indian martial art describe 108 pressure points on the body, and Stonehenge is 108 feet in diameter. थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग माई वीडियो. अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है, इसमें से आपने कुछ भी सीखा है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए. आप मेरी वीडियो को एक बार देखने से ये समझ नहीं आएगा तो बार बार आप इसको देखिए, इसको पढ़िए और आप इंग्लिश को पॉज करके इंग्लिश की जो भी सेंटेंसेस को पॉज करके पढ़िए. एक बार में ये समझ नहीं आ सकता है और फिर जब आप पूरी अच्छी तरह से पढ़ लेंगे अपने आंखें बंद करके उसके बारे में आप सोचिए कि आपने इस वीडियो में क्या सीखा है. तो अगर आपने वीडियो में मेरी वीडियो में सचमुच में कुछ सीखा है तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट करके बताइए आपको मेरी वीडियो कैसी लगी है. आपको इस तरह की और वीडियो चाहिए तो मैं आगे बढ़ूंगी और ज़रूर बनाऊंगी. भगवद गीता के पूरे 18 के 18 अध्याय में कवर करने की कोशिश करूंगी ताकि हमारे आने वाली जनरेशन भी इससे फ़ायदा उठा सके और जो छोटे बच्चे हैं वो भी पढ़ें, अपनी लाइफ को बहुत अच्छे से चलाएं. थैंक यू.